जय हिंद साथियों, मैं केपी ठाकुर 27 समर क्लासेस पेरवाल सर के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसका नाम है इंदौर फिजिकल एकेडमी। दोस्तों, इंदौर फिजिकल एकेडमी बच्चों ने सर्च करा और उन्हें हमारा वीडियो अच्छा लगा और वीडियो के माध्यम से वो अदर स्टेट से हमारे पास पधारे हमारी एकेडमी में। तो आप जानिए उन्हीं से कि हमारी एकेडमी में कैसी तैयारी चल रही है, कैसी मेहनत चल रही है। जय हिंद साथियों, मैं वैभव सिंह उत्तर प्रदेश बहराइच जिले का रहने वाला हूं। मैं यूट्यूब के माध्यम से यहां आया हूं। मैं जब घर पे रनिंग करता था तो मेरा रनिंग 6:30 आता था और मैं यहाँ पे आए हमें हो गया 25 दिन, लगभग 25 दिन हो गया। सर अब मेरे साथ भी दौड़े और मेहनत किए तो मेरी टाइमिंग 5:15 आ रहा है। मैं सर की मेहनत को सलाम करता हूँ। जय हिंद, जय भारत। जय हिंद दोस्तों। जय हिंद साथियों, मेरा नाम ऋषिकेश है। मैं यूपी कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट से आया हूँ और मैं कल ही आया हूँ। आज सर के साथ ग्रुप में दौड़ा और मुझे अच्छा लगा। जय हिंद, जय भारत। जय हिंद साथियों, परवाल सर के यूट्यूब चैनल से मैं गोविंद जाट आष्टा डिस्ट्रिक्ट सीहोर से बिलोंग करता हूं। सर का यूट्यूब चैनल पे मैंने वीडियो देखे, मुझे अच्छे लगे। फिर एक फ्रेंड ने सर से मिलवाया। इनके ग्रुप में आर्मी की तैयारी करने में मुझे बहुत अच्छी फीलिंग हो रही है। जय हिंद, गॉड ब्लेस यू। जय हिंद साथियों, मैं आलम शेख सुल्तानपुर जिला का और यहाँ पे रनिंग करने में मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। जय हिंद सर। जय हिंद साथियों, मैं विष्णु दागी सर के पास में आए हुए 3 महीने हुए हैं। जय हिंद साथियों, मैं विष्णु दागी सर के पास में आए हुए 3 महीने हुए हैं मेरे को। मेरी टाइमिंग बहुत अच्छी आ रही है। मैं सर की मेहनत को सलाम करता हूँ। मेरी टाइमिंग 5:03 आ रही है। जय हिंद। जय हिंद, जय हिंद। जय हिंद साथियों, मेरा नाम राहुल जोशी है। मैं यहाँ ग्वालियर से सर के यहाँ यूट्यूब चैनल के माध्यम से आया हूँ और पहले से अच्छे रनिंग हो गई। जय हिंद साथियों, मैं पन्ना डिस्ट्रिक्ट से आया हूँ। मेरा नाम राघवेंद्र पटेल है। सर, जैसे मैंने यूट्यूब पर सर का चैनल सर्च किया और जैसा मैंने यूट्यूब पर देखा वैसा ही यहाँ सर करा रहे हैं। मैं सर का धन्यवाद करता हूँ। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद सर। जय हिंद। मैं यूपी मिर्जापुर से बिलोंग करता हूं और मैं यहाँ पर यूट्यूब के माध्यम से आया और यहाँ पर जैसे मैंने यूट्यूब पर देखा था वैसे यहाँ पर तैयारी कराया जा रहा है और मुझे आके बहुत अच्छा लगता है। और मेरे फिजिकल में काफी बदलाव आया है और पहले मेरा टाइमिंग बहुत बेकार था, अब मेरा टाइमिंग बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है। जय हिंद, जय भारत। जय हिंद साथियों, मेरा नाम एमडी आसिफ खान है। हम झारखंड से रहने वाला हूँ। मेरा रनिंग बहुत पहले कमजोर आता था, बहुत बढ़िया है। जय साथियों, इसी के साथ में आपको कुछ बताना चाह रहा हूँ कि जैसे कि हमारे साथियों ने आपको बताया है ना। तो साथियों, इसके बाद में जैसे बिहार दरोगा का हमारे यहाँ पर फिजिकल था तो बिहार दरोगा में हमारे यहाँ से 6 बंदे क्वालिफाई हुए। इसके साथ में एक गर्ल्स भी थी, गुड़िया नाम की, प्रियंका नाम था उसका भी बिहार दरोगा में सिलेक्शन हुआ। और इसी के साथ में इंडियन आर्मी की बात करता हूँ। इंडियन आर्मी में गोपालगंज से हमारे पास 2 स्टूडेंट आए थे। तो गोपालगंज में एक स्टूडेंट हमारा इंडियन आर्मी का जवान बना और साथ में जो एक इंडियन आर्मी में एक लड़का और साथ में था यादव, तो यादव का एक्चुअल में उसको हाइट से बाहर कर दिया गया दोस्तों। तो साथियों, आप भी अच्छे से मेहनत करो, 100% दो और इसी के साथ में लीन हो जाओ, तल्लीनता से आप मेहनत करिए। गॉड ब्लेस यू। जय हिंद, जय भारत। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम सागर पवार है। मैं छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से आया हूँ। सर के यूट्यूब चैनल के माध्यम से आया हूँ। मैं आपको आज बताऊंगा टायर रनिंग के फायदे। इससे हमारा स्टेमिना बढ़ा, ताकत बढ़ी और जो सबसे मेन प्रॉब्लम सांस फूलने की प्रॉब्लम थी वो बहुत कम हुई। और सर की मेहनत को मैं सलाम करता हूँ। मैं यहाँ पर जब आया था मेरी 6.5 मिनट में रनिंग होती थी, आज 5:20 में रनिंग कंप्लीट होती है। हमारे साथ सर भी मेहनत करते हैं और हमको भी करवाते हैं। हम सुबह 5:45 से आए थे, अभी 9 बज चुके हैं। सर को